तो दोस्तों एक लेटेस्ट अपडेट है एनटीए की तरफ से। एनटीए में जो है एक सेकंड, हाँ, एनटीए का जो है रिक्रूटमेंट ऑफ जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग जेएटी इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी का टाइपिंग डेट के बारे में। शेड्यूल ऑफ टाइपिंग टेस्ट फॉर इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी junior assistant typing. The candidate who apply for the post of junior assistant cum typist recruitment of examination 2023 are hereby informed that the examination will conduct एनटीए द्वारा कराई गई 31 जुलाई 2023 को। द रिजल्ट ऑफ रिटन एग्जामिनेशन सीबीटी ऑन द 31 अगस्त फॉर द सेम डिक्लेयर 31 अगस्त 2023। द टाइपिंग स्किल टेस्ट फॉर द एबव द मेंटेन जो आपकी टाइपिंग है वो 18 से 19 सितंबर 2023 है। द कैंडिडेट में बी प्लीज नोट दैट इन्फॉर्म दैट अबाउट द सिटी सेंटर ऑफ स्किल टेस्ट फॉर द जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिंग ऑन ऑफिशियल वेबसाइट recruitment.nta.nic.in पे आपको मिल जाएगा। और इसकी कोई हेल्पलाइन क्या मतलब जो ज़रूरत होगी तो वो हेल्पलाइन नंबर भी दिया। बाकी कोई डाउट होगा तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा।